तो प्यारे व्यूअर्स, आज मैं दो दोस्तों को लिंक दे रहा हूँ। तो आपने एक दूसरे के चैनल पे जाना है और एक दूसरे की वीडियो को मुकम्मल वॉच करना है। आपने लिए आप एक दूसरे के लिए मुकम्मल टाइम निकालें, एक दूसरे की हेल्प करें, तो इंशाअल्लाह आगे बढ़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल और करम से मैं भी ठीक हूँ। तो प्यारे व्यूअर्स, ये देखें हमारे गांव में बारिश की रूटीन। आज माशाअल्लाह बारिश आई और बेहतरीन जो है मौसम बन गया। ये देखो ज़मीनों में भी पानी खड़ा है, कपास है, कपास में पानी खड़ा है। तो ये देखें हर तरफ माशाअल्लाह सब्ज़ा ही सब्ज़ा, बेहतरीन माहौल बन गया हमारे गांव का, हमारे देहात का। काफ़ी दिनों के बाद जो है गर्मियों में बारिश आई है, तो मैंने सोचा कि अपने व्यूवर्स के साथ बारिश का माहौल जो है शेयर करूं। तो प्यारे व्यूवर्स, हमारे देहात में काफ़ी कच्चे बाज़ारें हैं, कच्चे सड़कें हैं। तो यहाँ जब बारिश आती है तो सड़कों पर जो है कीचड़ वगैरह मच जाती है। तो मोटरसाइकिल हो या सवारी हो, उनको बड़ी दिक्कत पेश आती है। तो मैं ये अपने घर के मकान की छत पे चढ़ के जो है अपने इलाके का, अपने देहात का व्यू दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो प्यारे व्यूअर्स, ये देखें तो ये देखिए बस मैं आपको अपने घर का जो है छप्पर दिखा रहा हूँ। ये बारिश की वजह से जो है इसकी छत से जो है पानी टपक पड़ा। नीचे देखे पानी है, इधर सारा कीचड़ है। हमारे कच्चे घर, हमारे कच्चे माहौल, हमारे गांव से रिलेटेड ये कच्ची सड़कें। तो ये देखें बस जब बारिश आती है हमारे गांव में तो बच्चे जो है बजाय कि कमरों में छुपने के बारिश में भागते हैं, सड़कों पर भागते हैं। तन से जो है कपड़े उतार कर ऐसे बारिश में जो है भागते हैं कच्ची सड़कों पे। तो ये देखिए बस सामने कच्ची सड़क पे जो है पानी खड़ा है। ये देखिए बस अभी भी बारिश जो है हल्की हल्की बारिश आ रही है। ये देखें बस कहीं सफ़र पे गया था तो रास्ते में जो है बारिश बहुत तेज़ी से उतर आई, तो मेरे कपड़े भी सारे भीग गए। मैं अपने बारिश में सारा भीग गया। गर्मियों की बारिश है तो बच्चे जो है बहुत इंजॉय करते हैं बारिश को। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स। ये देखिए बस बच्चे जो है मेरे प्यारे व्यूअर्स से जो है सलाम दुआ कर रहे हैं। हाँ बेटा, हफ्सा कहो अस्सलाम वालेकुम, ज़ोर से कहो अस्सलाम वालेकुम। नूर नूर अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स। हाँ दुआ। हसन अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स। कैसे हो? ठीक ठाक हो? तबीयत से ठीक है? तो ये देखें बस मोहम्मद हक नवाज जो है असर के टाइम दूध लेने के लिए जा रहा है। दूध वाले से पूछने के लिए जा रहा है कि दूध है आज देंगे या नहीं देंगे। ऐसे दूध लेने जा रहे हो? हाँ। अच्छा चलो, ये हमारे गांव में जो है लोग अक्सर दूध बेचते हैं। तो ये जो है दूध बेचता है यहाँ से, इलाके से, गांव से जो है दूध उठा के, बड़ी शॉप है शहर में, तो उधर जो है ये दूध मुंतकिल करते हैं। सर्दी हो, गर्मी हो, मींह बारिश हो, जैसा भी मौसम हो, दूध के लिए तो फिर भाग दौड़ करनी पड़ती है, क्योंकि ये ख़ासकर बच्चों की जो है अशद ज़रूरत है दूध। आओ भाग क्या हो, चलो अंदर चलो, शाबाश।